हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उलमान। आज का जो टॉपिक है, एक लैन केबल को किस तरह से क्रीम किया जाता है, किस तरह से कैटफिश केबल को किस तरह से RJ45 कनेक्टर में डालकर क्रीम करते हैं। आज के टॉपिक से हम ये बताएंगे और इसका तरीका भी बताएंगे किस तरह से आप क्रीम कर सकते हैं। जी, मेरे साथ बने रहिए। मेरा नाम है उलमान, मेरी कंपनी का नाम है वीडियो विजन। CCTV कैमरा प्रोडक्ट सप्लाई भी करती है और इंस्टॉलेशन भी करती है। आज के इस टॉपिक से पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें लगने वाले टूल्स कौन कौन से हैं। इसमें जो लगने वाला टूल है क्रिम्पिंग टूल जिसे कहते हैं, और एक लाइन टेस्टर होता है, और एक हमें वायर की ज़रूरत रहती है जिसे कैटफिश केबल कहा जाता है, और हमें एक कनेक्टर जिसका नाम RJ45 कनेक्टर कहते हैं। तो ये इन चीज़ों से हम क्रिम्पिंग करते हैं। तो आप आज के टॉपिक से आगे देखते रहिए कि किस तरह से क्रिम्पिंग की जाती है। तो बने रहिए मेरे साथ। हेलो दोस्तों, आपने देखा कि किस तरह से एक लैन केबल को यानी कि कैटफिश केबल को क्रीम किया जाता है। ये कहाँ पर यूज़ होती है? एक्चुअली में जो ये यूज़ होने वाली केबल है वो कंप्यूटर के लिए, इथरनेट के लिए यूज़ होती है, या फिर CCTV कैमरा केबल के लिए यूज़ होती है। यानी कि जो IP कैमराज, लेटेस्ट कैमराज आ रहे हैं उनके लिए ये जो वायर है वो ज़रूरी रहती है। तो ये जो कि डेटाबेस भेजती है, इसके ज़रिए हम एक जगह से दूसरी जगह, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में अपना डेटा भेज सकते हैं। तो जी, बने रहिए मेरे साथ। आगे इसी वीडियो के साथ मैं आपको बताता रहूँगा। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए।